तो आज हमारे पास ई आया था ये ऑल्टो का, ये इसका पार्ट नंबर है, इमोबिलाइज़र वाला ई है ये। इसके अंदर जो कंप्लेन थी कस्टमर की कि चेक लैंप नहीं आ रही थी, हमारी ई रिपेयर हो गया है। मैं एक बार आपको चेक कराता हूँ। ये हमने इसका पावर और इग्निशन ऑन करा, ये मेन रिले ग्राउंड है, ये सिक्योरिटी लाइट है, ये हमने सब कुछ कनेक्ट कर रखा है। और ये इसकी चेक लैंप है, ये पहले आ नहीं रही थी। ये हमारा ई रिपेयर हो गया है। और आपको भी कोई ऐसा ई की क्वेरी हो या फिर रिपेयर कराना हो, आप हमारे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।